तो हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज है ना हम लोग का एक ये न्यू वर्ल्ड मैप आया, तो उस पुराने वर्ल्ड मैप से ये न्यू सर्कल अर्थ वाला वर्ल्ड मैप उसमें समझ नहीं आएगा क्योंकि ये बहुत चपटा है। इसमें समझ आएगा अच्छे से, सब गोल है इसमें। ये एशिया, यूरोप, अफ्रीका सब कुछ अच्छे से समझ आएंगी। ये ग्रीनलैंड ऊपर है और अंटार्कटिका एकदम नीचे है। ये सदर्न ओशियन इधर और इधर इंडियन